Hey everyone, my name is अनिल ठाकुर एंड मेरे को जो है बैक स्ट्रेन हो गया था जिम में स्क्वाट्स लगाते हुए। तो मैंने डॉक्टर रजनीश के पास कंसल्ट किया। आफ्टर टेकिंग फ्यू फिजियोथेरेपी एंड कायरोप्रैक्टिक सेशंस आई एम फुली रिकवर्ड नाउ। और I would recommend Dr. Rajneesh to everyone who are facing issues related to their joints, back pain, shoulder pain, neck pain। एंड साथ ही साथ मैं ये भी बताता हूँ आपको कि मैंने बहुत सारे डॉक्टर्स के पास विजिट किया है फॉर वेरियस प्रॉब्लम्स, बट डॉक्टर रजनीश जैसा डाउन टू अर्थ एंड हम्बल पर्सन पहली बार मिला, जो पेशेंट्स की प्रॉब्लम्स को सुनते हैं एंड देन अकॉर्डिंगली उसके ऊपर जो है सॉल्यूशन इम्प्लीमेंट करते हैं। सो थैंक यू डॉक्टर रजनीश।